ऐसा क्या था इस व्यू पॉइंट में जो मेरे यहाँ पहुंचते ही सर्बियन मीडिया ने खबर छाप दी? They just do this. Him rip his jacket. Please be safe for you. Okay. Yes. Yes. Do not leave. Do not leave. सुबह के 9:30 बजने में 2 मिनट बाकी हैं और मुझे फटाफट पहुंचना है नीचे. ठीक 9:30 पर मुझे मिलना है रामको से और आज हम जा रहे हैं कुछ नए टूरिस्ट अट्रैक्शंस देखने के लिए. और जैसा मुझे कल उन जनाब ने कहा था जिनका मैं नाम भूल गया हूँ, जो मुझे कल मिले थे, उनका कहना था कि कल वाले व्यू पॉइंट से आज वाले व्यू पॉइंट्स बहुत ज्यादा खूबसूरत होने वाले हैं. तो मैं तैयार हूँ. कल मेरी कैमरा की बैटरी बार बार डिस्चार्ज हो रही थी तो मैं अपना लैपटॉप लेके जाऊंगा. लैपटॉप बेसिकली मेरा पावर बैंक है, आपको पता है. इसमें 2 बॉटल्स हैं, एक ठंडे पानी की, एक गर्म पानी की. बीच में है पीनट्स, मूंगफली और थोड़े से मतलब कुछ चीजें हैं खाने पीने के लिए. इसमें मेरे बहुत सारे तार हैं, बहुत सारे वायर्स हैं जो मेरे मोबाइल फोन्स, मेरा कैमरा, मेरे कैमरे की एक और बैटरी, ड्रोन की बैटरीज के बहुत सारा हिसाब किताब इसमें है. और ये मेरा ड्रोन, इसको मैं यूज करूंगा बेसिकली. ये लिटरेचर है, पढ़ूंगा ही मैं, लेकिन इसको मैं यूज करूंगा क्योंकि ड्रोन ग्राउंड पे जब उड़ाते हैं तो घास, पत्थर, मिट्टी वगैरह होती है, वो ड्रोन को डैमेज ना करे. इसलिए मैं इसको एक बेस की तरीके से यूज करूंगा, एक लॉन्च पैड के तौर पे. चलता हूँ, नीचे पहुंचना है फटाफट. Hi. Good morning. Welcome. Thank you. जनाब है रामको, आज मुझे इनके साथ में घूमना है. टूरिस्ट इंफॉर्मेशन सेंटर में मैं आया था रामको से मिलने के लिए. इन जनाब से मैं मिला और इन्होंने कहा कि आप क्या यूट्यूबर हैं? मैंने कहा हाँ जी. तो उन्होंने कहा आप रशिया गए थे? तो मैंने कहा हाँ जी. उन्होंने कहा मैंने आपकी सीरीज देखी है रशिया वाली. एंड यू आर फ्रॉम सर्बिया? यस, I'm from Subotica. Subotica, yeah. Pavic. I'm really surprised because you are a Serbian and you don't understand Hindi. Still, you watched my videos from Russia. I don't know how I got your videos. I think I was looking maybe some other hacking videos and maybe your. I saw videos from America with some truck drivers or something. Oh, yeah. Yeah. And, I did that. I hitchhiked. I think you were somewhere in. Mongolia? I was in, not Mongolia, but yes, in Kyrgyzstan, and I was hitchhiking. Somewhere in Central Asia. Yeah, Asia, I was in, yes. Kyrgyzstan last year, 2019. Yes. Ye ek waqai pleasant surprise tha. Till now, I have been meeting people who understand my language, like people from India, from Pakistan. But this is the first time I am meeting someone who is like not a native speaker of, like who is not at all an Indian or... And I'm really glad, like you're a Serbian. You have subtitles. I mean, have subtitles, yeah, God. Yeah. Thank you very much. What's your name, by the way? Slaven. Slaven. Yes. And what are you doing here in Tara National Park? Tourist, just like you. I like this spot the most out of all I've seen here. Are you, this, you mean Mitrovac? Yes. And are you staying here? It's the quiet. No, I'm waiting for a driver to pick me up and then we'll go to Banska Stena. I was in an apartment down in the village. Hmm. Of Peruchets. And yeah, Peruchets, yeah. So just, I'm like little curious, how much are you paying for that apartment there? 2,000 dinars. And yes. How much was the rented car? 1,500 dinars. But he lowered the price. Okay, usually all right. It's about 20 It's more euros. Than that. Okay, yeah. Okay. I'm really happy to meet you. I was surprised because when I saw you, I think he looked familiar. I saw that video maybe a year ago or something, I don't know. Wow, thank you. Thanks a lot. Okay. And have a nice day. Enjoy Tara National you Park. You too. Okay, yeah. I'm going to have to go. Thank you very much. Let's shake hands. Okay, nice thank to you. You. Yeah, bye. What is the name of this lake? Zauvina Lake. Zauvina Lake. Hum kahin ja rahe the, raaste mein, left side mein ek all tourist attraction hai, Zauvina Lake. और मैं यहाँ पर, जनाब ने अपने आप ही कार रोकी, इन्होंने कहा यहाँ पर अपना ड्रोन उड़ा सकते हैं. मैं जरा अपना ड्रोन शॉट लेने जा रहा हूँ, देखते हैं कैसा आता है.
बड़े ज़्यादा पैनिक्ड हो गया था मैं, ड्रोन की बैटरी ख़त्म हो गई थी और हाथ में चोट लगा ली मैंने, बहुत दर्द हो रहा है। असल में क्या था, मैं जब किर्गिस्तान में था तो मेरे साथ में जो हॉस्टल में जो लोग थे उन्होंने मुझे ड्रोन उड़ाना सिखाया था, तो एक ने बताया था कि आप इसको हवा में ही कैच कर सकते हो, तो मैंने इसको कैच करने की कोशिश की क्योंकि मुझे डर लग रहा था कि ये क्रैश ना हो जाए। और मैंने इसको हवा में कैच करने की कोशिश की, मैंने कई बार ऐसा किया है और सक्सेसफुल रहा था, आराम से कैच कर लेता था, लेकिन आज थोड़ा सा दिमाग में चिंता ज़्यादा थी कि कहीं ये क्रैश ना हो जाए और हाथ में लग गई, मतलब ब्लीडिंग अंदर है उंगलियों में। गलत किया मैंने, आगे से नहीं करूँगा ऐसा, आपको इसलिए बता रहा हूँ। ड्रोन छो अगर आप भी उड़ाओ तो ये सब मत करना, थोड़ी देर ये पेन रहेगा, पूरा शरीर झनझन आ रहा है इस वक्त। दर्द में राहत है अब, मतलब थोड़ा चैन आया, अदरवाइज सच बता रहा हूँ आँख निकल रही थी उस वक्त। हमारा बॉडी भी मस्त है, ये दो उंगलियां गर्म हो गई हैं, बाकी सारी ठंडी हैं, जिसमें चोट लगी थी वो गर्म है। आगे से बेवकूफी पता ही नहीं करूँगा मैं। दोपहर के 12 बज रहे हैं, हम अपने पहले पड़ाव पर आ गए हैं, जगह का नाम है, दिखाता हूँ ये, इसका नाम है बिलियस के स्तेना। पैदल आ सकते हैं इसलिए मैप्स बने हुए हैं। अरे इतना बड़ा बोर्ड वहाँ लगा हुआ है, पता नहीं क्या लिखा हुआ है। हाँ, वो जो लकड़ी पे खुदा हुआ है ये वाला, ये है बिलियस के स्तेना, नीचे उर्दू में लिखा हुआ जो मेरे समझ में नहीं आती है, जो समझ में ना आए वो उर्दू। Wow, this is good. And the best thing is, they are amazing. This is amazing. Wow. कल जो जनाब मिले थे उन्होंने कहा था कि आप जहाँ कल जाने वाले हैं, यानी आज के लिए कहा था, वो जो स्पॉट्स होंगे, व्यू पॉइंट्स होंगे, वो ज़्यादा अच्छे होंगे। और मैं इसका सहारा लेके नहीं खड़ा हूँ, मैं सिर्फ इस पे हाथ रख के खड़ा हूँ, ध्यान रखना ज़रूर। उधर सामने जो वो जो ज़मीन नज़र आ रही है नीचे, वो एक्चुअली बोस्निया है। और मुझे बोस्निया बार बार इसलिए पहचान में आ जाता है क्योंकि बोस्निया में बहुत सारे मॉस्क हैं, बहुत सारे मस्जिद वहाँ पर हैं, मीनार नज़र आती हैं, तो अब मुझे पहचान होने लगी कि वो है बोस्निया। व्हाट इज़ द फेमस व्यू पॉइंट नेम? बाइंस्का स्तेना, दिस इज बिलियस के स्तेना। यस, स्तेना मींस रॉक। स्तेना मींस रॉक, रॉक, ओके। कल मैं था बाइंस्का स्तेना, जहाँ पर बहुत भीड़ थी, ये है बिलियस के स्तेना, जहाँ पर कोई भी नहीं है, जितनी मर्जी बैठ सकते हैं। हालांकि बाइंस्का स्तेना में बैठने के लिए कुछ जगह थी, यहाँ पर सिर्फ ये एक भाई साहब पड़े हुए हैं, सिर्फ ये पेड़ कटा हुआ है, पता नहीं ये भी कब उठ के चला जाएगा। मैं देख रहा हूँ यहाँ पर कुछ टैग्स वगैरह लगे हुए हैं इसके ऊपर, तो टिम्बर बेचा जाता है, नेशनल पार्क की काफ़ी सारी इनकम टिम्बर बेचने से भी होती है, तो पेड़ इसलिए भी काटे जाते हैं। जनाब बता रहे हैं कि एक और व्यू पॉइंट है यहाँ पर, तो सिर्फ एक मिनट की दूरी, यानी एक मिनट के वॉकिंग डिस्टेंस पर है। हैं, एक मिनट, ये तो 10 सेकेंड पर नहीं था, पहुँच भी गए। यहाँ पर तो बहुत सारे लोग भी बैठे हैं, दारू शारू। इंग्लिश इंडिया इंडिस की नो रूस की इंडिस की दैट्स द मेन। अच्छा, ये है जनाब एक्चुअली जगह, तभी यहाँ बैठने की इतनी सारी जगह भी हैं, और ये लोग टाइम पास के लिए आए हुए हैं पीछे। द्रीना, कैसे बार बार मैं द्रीना बोल रहा हूँ ना,
अभी हमेशा के लिए मेरे दिमाग में कैद हो गया है ड्रीना। सच में मतलब घूमने से कितना ज़्यादा फ़र्क पड़ता है, बोलते हैं ना कि 100 किताबों को या 1000 किताबों को पढ़ने के बराबर होती है एक यात्रा। करिए जनाब, अभी तो कोविड का टाइम है, ख़त्म होगा 100%, नहीं होगा तो कम वक्त वैक्सीन आ जाएगा। Okay, so I pay 7,500 and I get a guide and a car from Baina Bashta, या फिर आप मित्रवत से भी ले सकते हैं ये ट्रिप करने के लिए जो मैंने आज किया। तो 3 या 4 लोग आप इसमें बैठ सकते हैं, बदले में ये आपको, क्योंकि यहाँ के नेशनल पार्क के लोग हैं वो मिल जाएंगे आपको, जो यहाँ के बारे में सबसे बेहतर जानते हैं। हो सकता है कि कल जैसे मुझे जो रेंजर मिले थे वो होंगे, हो सकता है जनाब खुद ही मिल जाए राम को आपको। यहाँ पर एक माउंटेनियरिंग क्लब है, आप उनके साथ में भी कुछ कर सकते हैं अगर आप हाइकिंग करने का शौक रखते हैं। तो वो बेसिकली बहुत ही अंदरूनी आपको कुछ ऐसे रास्तों से लेके चले जाएंगे, हाइकिंग, हाइकिंग मतलब पैदल चलते हुए, ट्रैकिंग हाइकिंग मतलब आपको करवाएंगे इन जंगलों में उनके। जनाब बता रहे हैं कि यहाँ हमें 1 किलोमीटर चलना होगा नेक्स्ट व्यू पॉइंट तक जाने के लिए, लेकिन इस जंगल में आपको बकरियाँ देखने को मिल सकती हैं। भले ही बकरियों को देखना हमारे लिए कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन और कुछ और चीज़ें भी देखने को मिल सकती हैं, इसलिए हम बात नहीं करेंगे और थोड़ा धीरे बात करेंगे अगर करनी होगी तो। वो चले गए हैं, मुझे भी चलना चाहिए। इशारा किया था इन्होंने कि वहां कुछ है, लेकिन एक बात है, अगर भालू हुआ तो उसको अपनी प्रेजेंस जताने के लिए तो हमें थोड़ा सा जोर से बोलना चाहिए था, पता नहीं थोड़ा स्ट्रेंज है। इस जगह पर ना तो कोई सड़क आती है और ना ही कोई हाइकिंग ट्रेल, यही कारण है कि आम टूरिस्ट यहां तक नहीं पहुंच पाते हैं और जानवरों की भी मूवमेंट यहाँ अक्सर होती रहती है। मैं यहाँ पर सिर्फ इसलिए पहुँच सका था क्योंकि तारा नेशनल पार्क के एक ऑफिशियल मेरे साथ में थे जिनको इस जगह के बारे में काफ़ी अच्छी खासी जानकारी थी। बट मैं एक बात बताना चाहता हूँ, ये गादित नहीं है, यहाँ पर वो नहीं है, रेलिंग्स नहीं है, और ये काफ़ी गहरा है इस तरफ, क्योंकि मैं उनके साथ में हूँ, ये यहाँ के ही हैं, इनफैक्ट तारा नेशनल पार्क के हैं ये, तो इनको यहाँ के बारे में बेहतर पता है। बट आप अगर अकेले हैं तो बिल्कुल मत करना, और मुझे इस तरीके से नहीं बैठना चाहिए था क्योंकि पीछे मैंने एक मकड़ी देखी थी, हालांकि उन्होंने कहा कि यहाँ जहरीले कीड़े नहीं है, फिर भी काट लिया तो खुजली तो कम से कम हो जाएगी, खुजली क्यों करवानी है। बैलेंस बिगड़ सकता है कभी भी, जैसे उठते समय अभी मेरा बिगड़ा था। हड्डियां से रूटेंगी कम से कम, गिर गए तो भीषण गर्मी लग चुका था इसलिए जैकेट उतार दिए। भाई साहब चले गए आगे, मैंने उनको भेज दिया था। ये पेड़ थोड़ा खास है मेरे लिए, इस पेड़ ने मेरी जान बचाई आज। भाई साहब बहुत तेज़ प्रेशर था, बहुत ही ज़्यादा तेज़ प्रेशर था, मैंने उनसे कहा कि मैं इंतज़ार नहीं कर पाऊँगा कहीं पहुँचने का, सुबह सुबह पानी काफ़ी पीता हूँ मैं, इससे ज़्यादा बोलने की ज़रूरत नहीं है। हालांकि ये गलत है, आपको प्रॉपर जगहों का इस्तेमाल करना चाहिए, पर यहाँ पे जंगल है, यहाँ पे कोई नहीं है, तो आज मैंने लिबर्टी ले ली। जनाब वहाँ ऊपर पहुँच के बता रहे हैं कि हवा काफ़ी तेज़ है और पेड़ भी बहुत तेज़ हिल रहे हैं, दिख रहा है। ओ वाह,
is probably the best point, best viewpoint for you, for me. So you can see the part of the River Canyon. हवा काफी तेज थी, पता नहीं मेरी आवाज भी आ रही होगी या नहीं. इसमें मेरे बैग में ड्रोन है, बट मुझे नहीं लगता कि ड्रोन मैं यहाँ पर उड़ा पाऊंगा, बहुत ही ज्यादा विंडी है. कैनियंस मैंने बताया था, जब भी कैनियंस की बात होती थी तो ग्रैंड कैनियंस, यूएस वाले जो ग्रैंड कैनियंस है वो याद आते थे, लेकिन यहाँ पर भी कैनियंस हैं जो द्रीना नदी, रिवर द्रीना बनाती है. एक तरफ है बॉस्निया, एक तरफ है सर्बिया. कैनियन मतलब नदी के कटाव से जो पहाड़ कट जाते हैं और बीच में वो जो ऐसा गड्ढा सा सीधा सा जो बन जाता है उसको बोलते हैं कैनियंस. ये जो उस तरफ है वो सारा का सारा कैनियन है. सच बता रहा हूँ, स्कूल टाइम में ज्योग्राफी की क्लासेस में कैनियन मुझे नहीं मालूम था, घूमते हुए पता चला कि कैनियन किसे कहा जाता है. मुझे लगता है कि आप अगर सर्बिया आ रहे हैं तो तारा नेशनल पार्क जरूर आना चाहिए. यहाँ कैनियंस हैं, यहाँ से आपको बॉस्निया दिखेगा, यहाँ से आपको बहुत ही खूबसूरत लैंडस्केप दिखेंगे. समर, ऑटम और विंटर के बाद में स्प्रिंग, ये तीन मौसम यहाँ आने के लिए बहुत अच्छे हैं. रहने के लिए यहाँ पर बहुत सारी ऑप्शंस हैं, यहाँ पहुँचना भी मुश्किल नहीं है. बेलग्रेड से मैं चला था, पहुँचा ज्लातिबोर, ज्लातिबोर से चला पहुँचा तारा नेशनल पार्क. इसके आगे मैं कहाँ जाऊँगा मुझे पता नहीं है, लेकिन आप अगर इतना सा भी ट्रिप बनाएं, बेलग्रेड से तारा नेशनल पार्क, फिर ज्लातिबोर एंड देन अगेन बेलग्रेड एंड वापस इंडिया, तो भी मुझे लगता है कि आपका वो ट्रिप बहुत खूबसूरत बनेगा. आपको सर्बिया हमेशा याद रहेगा. ये जो जगह है ना, ये मैं नहीं देख पाता इन जनाब के बगैर. सो रांको, थैंक्स अ लॉट फॉर ब्रिंगिंग मी हियर, सो जस्ट बिकॉज ऑफ यू आई कुड सी दिस एंड दिस इज एक्चुअली अमेजिंग. और कुछ दिन के बाद में मुझे पता चला कि सर्बियन मीडिया ने मेरे इस व्यू पॉइंट पे पहुंचने की खबर छापी थी. बहुत बहुत शुक्रिया तारा नेशनल पार्क अथॉरिटीज को, जिनकी वजह से मैं इस व्यू पॉइंट तक पहुंच सका था. और सबसे बड़ा शुक्रिया आप सभी को आपके सपोर्ट के लिए. सो थैंक यू वेरी मच. पला पुनो. You're welcome.